तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बेसन वाला दूध। बहुत ही टेस्टी तो लगता ही है ये पीने में, और साथ ही साथ बहुत अच्छे से वर्क करता है। ये हमारे सर्दी और जुखाम में बहुत ही लाभदायक है। ये बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं ये एक पैन ले रही हूँ और इसमें डाल रही हूँ 2 चम्मच देसी घी। अगर गाय का घी है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप कोई भी घी ले सकते हैं, देसी घी। और उसमें मैं डालूँगी बेसन। यहाँ मैं 2 चम्मच बेसन ले रही हूँ। जो चम्मच हम रोज़ के खाने में अपने घर पे इस्तेमाल करते हैं, बस वही चम्मच लेनी है आपने, 2 चम्मच बेसन। और इसे हम भून लेंगे। देखिए इस तरह से। बहुत ही आसान रेसिपी है बनाने में और बहुत लाभदायक है। आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत इफ़ेक्टिव है। आप बनाइए, घर में सबको बहुत अच्छी लगेगी, बच्चों को, बड़ों को, और बहुत ही टेस्टी लगती है ये पीने में भी। और इसके हेल्थ बेनिफिट तो हैं ही बहुत सारे। आप सर्दियों में बनाइए या फिर बारिश के बदलते मौसम में बनाइए, बहुत अच्छी है ये, पीने में भी टेस्टी लगती है। यहाँ मैं 2 कप दूध बना रही हूँ अपना बेसन का। तो मैंने 2 चम्मच बेसन और 2 चम्मच देसी घी से बनाया है। आप अगर कम बना रहे हैं, 1 कप बना रहे हैं, तो आप 1 चम्मच देसी घी और 1 चम्मच बेसन लीजिए। और जितने ज़्यादा क्वांटिटी में कर रहे हैं आप, उतना ही इसे बढ़ाते जाइए। और देखिए ये मेरा जो बेसन है वो भुन चुका है, थोड़ा सा डार्क कलर का हो गया है। अब मैं इसमें डालूँगी दूध। मैं दूध को थोड़ा थोड़ा करके ही मिक्स कर रही हूँ यहाँ पे। पहले मैंने थोड़ा सा दूध डाला है और मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। आप देख सकते हैं वीडियो में मैं किस तरह से कर रही हूँ। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, प्रीटी कुक को, और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलते रहें और आप मिस ना करें किसी भी वीडियो को। और आप ये ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लग रही हैं। कमेंट बॉक्स में जाइए, कमेंट ज़रूर कीजिए। और अब मैंने सारा दूध डाल दिया है। और अगर आपकी इस तरह से थोड़ी थोड़ी गुठलियाँ बन गई हों तो कोई बात नहीं, आप इस तरह का विस्कर लीजिए और इससे हिलाते हुए अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए अपने दूध को। और आप देखेंगे धीरे धीरे ये सारी गुठलियाँ मेल्ट हो जाएंगी बहुत आसानी से, और बिल्कुल अच्छे से आपका दूध बन के तैयार हो जाएगा। देखिए यहाँ पे मैं किस तरह से अच्छे से मिक्स कर रही हूँ, आपको भी ऐसे ही करना है। और अब मैंने इसमें सारा दूध डाल दिया है अपना। बहुत आसानी से और बहुत जल्दी बन जाता है ये देखिए सारी गुठलियाँ घुल गई हैं बहुत आसानी से। अब यहाँ मैं इसमें डालूँगी 1/4 चम्मच दालचीनी, 1/4 स्पून दालचीनी है यहाँ पे, सिनेमन पाउडर। अगर आप साबुत दालचीनी ले रहे हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं। आप साबुत दालचीनी का एक मीडियम साइज़ का टुकड़ा ले लीजिएगा और उसे जब डालिएगा, जब हम बेसन को भून रहे थे उसी टाइम उसे भी थोड़ा सा भून लीजिएगा। और इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब यहाँ मैं डाल रही हूँ इसमें शक्कर। मैं यहाँ 2 बड़े चम्मच शक्कर डाल रही हूँ। अगर आप गुड़ पसंद करते हैं तो गुड़ डालिए, आप चीनी भी डाल सकते हैं, वो भी बहुत अच्छी है। लेकिन अगर आप इस दूध को गुड़ या शक्कर से बनाएंगे तो जुखाम या सर्दी में ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और बहुत ज़्यादा अच्छे से वर्क करता है। इस बार जब आपको लगे कि सर्दी जुखाम है तो आप ये दूध की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आप देखेंगे आपको बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे इससे। और हम इसमें अब एक उबाल आने देंगे। अब ये उबाल आ गया है इसमें, और अब मैंने गैस बंद कर दी है। हमें सिर्फ 1 उबाल तक ही इसे उबालना है। और अब देखिए मैं इसे बिना छाने ही अपने कप में डाल रही हूँ, क्योंकि मैंने यहाँ पे दालचीनी का भी पाउडर यूज़ किया था। और मैं इसे अपने कप में डाल लूँगी इस तरह से, ये देखिए आप। और मैं अब इसमें ऊपर से डालूँगी थोड़े से कटे हुए पिस्ता, काजू और बादाम। और ये बहुत ही टेस्टी लगता है पीने में, और सर्दी जुखाम में तो ये बहुत ही अच्छा वर्क करता है। आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और आप नॉर्मल भी सर्दियों में इसे पी सकते हैं, बहुत ही अच्छी रेसिपी है।
ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी।